हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू चैनल टेक्नो खान व्लॉग्स। तो इस व्लॉग के पीछे एक बड़ी कहानी है। तो मैं सोच रहा था इस व्लॉग को मतलब इस चैनल को पहले स्टार्ट करने के लिए तो मेरे को कुछ टाइम नहीं मिल पाता था स्टार्ट करने के लिए। तो सोच रहा हूँ एक नया अपने पास में बहाना भी मिल गया, क्योंकि हमने इस चैनल के अंदर नई नई जो चीज़ें मैं ख़रीदता था ना, मैं आप लोगों को सब दिखाने वाला हूँ। जैसे कि आज हम जाने वाले हैं, कहाँ जाने वाले हैं हम? कहाँ जाने वाले? भाई को पता ही नहीं है, होश ही नहीं है। मेरे को रोज़ बोलता है कि भाई तूने इंजन तो ले लिया, साइकिल कौन लेगा? साइकिल कब लेगा और कौन सी लेगा? मैं बोलता हूँ यार ये भी सही बात है भाई, कौन सी साइकिल लें? तो आज हम जाने वाले हैं भाई, बता दे साइकिल लेने कौन सी मार्केट है? मार्केट पता नहीं कौन सी है भाई को, मार्केट ही नहीं पता भाई। मार्केट देखी ही नहीं मैंने तो। हाँ देखी नहीं, खैर वो तो जाने के बाद में पता चलेगा हम कौन सी मार्केट जाएंगे। सो भाई पीछे का व्यू बता दो आपको कैसा लग रहा है ना एकदम अल्टीमेट। तो आपको दिखाता हूँ एक बारी पीछे का व्यू। मूली खोद देंगे भाई, मूली खोद देगा, लोग गोभी खोदते हैं, मूली खोद देगा। तो भाई का भी चैनल है। खैर भाई चैनल का नाम बता दे जरा अपना। फालतू बॉयज़ भाई का चैनल का नाम है। तो भाई का चैनल का लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाओ और प्यार दिखा दो। तो भाई की वीडियो बहुत ही अल्टीमेट वीडियो बनाता है भाई। एक बार जो ना कुछ करके दिखा दे हमारी वीडियो के अंदर। जो देखना है भाई लोगों, आप बस प्यार दें बहुत सारा, और प्लीज़ जाके सब्सक्राइब करें, और टेक्नो भाई को भी प्यार दें बहुत सारा। भाई जैसे अपने भाई को प्यार दिया ना, भाई को भी करवा दो। आज हो जाने चाहिए भाई के जो ना 500 सब्सक्राइबर हो जाने चाहिए। जैसे भी मुझे नहीं पता भाई, सब्सक्राइब कर दो जाके। और जो मेरे चैनल पे नया है ना, तो भाई मुझे नहीं पता, सब्सक्राइब चाहिए तो चाहिए, सब्सक्राइब कर देना बस। और एम करता हूँ इस वीडियो पे यार 100 लाइक्स आ जाएं। क्यों भाई? बिल्कुल है ना, 100 लाइक भाई कर देना बस, भाई की इज्जत का सवाल है। तो चलते हैं अब मार्केट चलते हैं फिर। तो आ चुके हैं हम साइकिल की मार्केट में, जहाँ मिलेगी हमें एक साइकिल। तो उसके लिए देखो इंजन में लेकर आया हूँ अपने साथ में। तो बैग के अंदर इंजन है, तो लगा के चेक करूँगा, जिस साइकिल के अंदर इंजन फिट हो जाएगा तो वही साइकिल ले लूँगा। चाहे हो यार देखो फैट बाइक हो चाहे नॉर्मल, बस इंजन अपना फिट होना चाहिए। तो ऐसी कोई साइकिल लेते हैं। भाई तो थक चुका है। हाँ भाई, मज़ा आ गया? हालत ख़राब, पसीने यार जान है ना, हमने हमारी ले ली भाई। सही बताऊं भाई, पसीने देखो, बहुत ज़्यादा पसीने आ रहे हैं, बस ये कह सकते हैं हम। और हालत बहुत ख़राब हो रही है, ह्यूमिडिटी हो रही है बहुत ज़्यादा। मौसम फिर भी ठीक है, ह्यूमिडिटी जो हो रही है ना उसके कारण पसीने बहुत आ रहे हैं। तो ये जो अभी मार्केट है, तो ये सारी साइकिलों से और बच्चों के टॉयज़ से। तो बाइक अपनी देखो पार्क हो चुकी है। अभी कोई जगह नहीं मिली, बट देख रहे हैं कोई जगह मिल जाती है तो वहाँ पर पार्क हो जाती है। तो इतने हम होके आ जाते हैं कोई साइकिल वगैरह। तो यहाँ से हमने एक कूपन ले लिया पार्किंग का, तो चलते हैं अब कोई साइकिल देखने के लिए। हाँ तो भाई कोई साइकिल दिखी हमें? हाँ एक साइकिल मिल तो गई है बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद। हाँ तो ये थोड़ी फिट है साइकिल। तो कैसा लग रहा है भाई? साइकिल काफ़ी बेटर है, इसमें इंजन भी सही फिट हो रहा है। तो और पूरा यार हमने घूम लिया, देख रहे हो पसीने भाई, पसीने में हालत ख़राब हो चुकी है। सुबह से लेके 3-4 बोतल हमने पेप्सी पी ली। और ये शॉप है तो जहाँ पे हमें मिली सन क्रॉस की एक साइकिल मिली है, जिसके अंदर हमारा इंजन है, ईजिली फिट हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ पहले साइकिल भी है। तो ये इंजन है, ये साइकिल है। तो आपको सबसे पहले लेने से पहले साइकिल का ध्यान रखना है, अपने इंजन है फिट करके देखना है। तो एक क्रॉस की सबसे बड़ा साइज इसी का लगा, तो मैं इसके बस कुछ नहीं है, इसके आगे के ब्रैकेट है वो खोल के देख रहा हूँ, लगा के अगर लग जाता है तो ये साइकिल मैं फाइनल कर दूंगा। तो अब देखते इसके अंदर लगा। तो अभी मैंने इंजन है सिर्फ इसको ऐसे टेम्परेरी रखा हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इंजन तो इसके ऊपर मैंने रख के देख लिया, काफ़ी अच्छी फिटिंग वगैरह आ रही। अपनी साइकिल जो है थोड़ी स्मूथ भी होनी चाहिए चलने के टाइम। तो अभी मैं इसको चला के देखता हूँ। चलते हैं फिर, अब इसको फाइनल करते हैं और लगाते हैं इसके अंदर बेल वगैरह, जो इसकी एसेसरीज है वो लगवा के चलते हैं आपको, फिर मिलते हैं आपको घर पे।
काफी अच्छी है यार, ये देख लो तो काम नहीं हुआ। तो भाइयों मैंने तो अपनी साइकिल ले ली। अगर आपको भी कोई साइकिल चाहिए हो तो यहाँ हर साइज़ की साइकिल मिल जाएगी, बच्चों से लेके बड़ों तक। और ये देख पा रहे हो मतलब सारी है। और शॉप का एड्रेस देखो आपको यहाँ मिल जाएगा। तो बहुत अच्छी डील में मेरे को मिल गई साइकिल। एंड देखिए हर जगह साइकिल ही साइकिल है यहाँ पर। The next day. तो अभी हम आ चुके हैं मुनीरका में और किंग्स ऑफ रोल। तो भाई बोला कि साइकिल ले ली तो पार्टी कहाँ है, तो मैं बोला चलो आज तुम्हें पार्टी दिलवाऊँ अपने। कहाँ पर भाई? किंग्स रोल मुनीर का। हाँ, तो ये भाई लोग ज़्यादा आते थे तो मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ, तो भाई के रोल खा के देखेंगे। तो अब हमने ऑर्डर क्या क्या करा है? 4 चिकन डबल एग चिकन रोल, ठीक है। 4 एग रोल। और मेरे लिए आपके लिए हमने करा है स्पेशल रोल। स्पेशल रोल मेरे लिए, क्योंकि मैंने साइकिल खरीदी। भाई पैसे तो देगा, तो आने ही है। पैसे तो भाई देगा। भाई मैंने तो साइकिल खरीदी है, तू तो पैसे देगा देंगे। और ये भाई तो परेशान है जब से, कल कितना थक गया भाई, बहुत ज़्यादा थक गए कल। तो बहुत ज़्यादा मैं कल ज़्यादा लंबा टूर हो गया। कल यार बाइक भी गर्म हो गई थी और पूरी बाइक हीट हो गई थी। तो मैं सोचा अब बाइक नहीं लेके आता तो अब लेके चलते स्कूटी। तो स्कूटी पर आए हुए हैं। तो उसके बाद में हम जाएंगे इंडिया गेट। तो इंडिया गेट पे हम मौज करेंगे, क्योंकि यहाँ पर खाने का बिल्कुल मन नहीं है। तो वहाँ पर शांति होगी, तो शांति में इसलिए तरीके से हम खाएंगे। 'Cause you keep me where the stars are above. It doesn't really matter 'cause you're here with me now. It doesn't really matter. It doesn't really matter 'cause you're here with me now. It doesn't really matter 'cause I feel so free now. इनके पास में हर तरीके के रोल्स होंगे। तो अभी तो इसको फिलहाल टेस्ट करके देखेंगे। तो इंडिया गेट पे हम जाने वाले, तो वहीं पे इसको हम खाएंगे बैठ के। हाँ भाई कहाँ गए? ये देखो भाई तो अभी से एक्साइटेड हो रहा है। क्या लगा देगा? आरती नेकर लोंडे आग लगा देंगे। आई एम नेकर बॉय। ओहो ओहो भाई साहब भाई साहब बहुत एक्साइटेड है। तो अभी यहाँ से पैक करवा के तो हम चलने वाले। ना अभी नहीं, इंडिया गेट पे चल के दिखाएंगे। तो इंडिया गेट पे चलते हैं। तो पहुँच चुके हैं हम इंडिया गेट पे और व्यू भाई बहुत शानदार हो रहा है। और इतने हमारा देखो लंच हो रहा है भाई, लंच है अभी तो। और टाइम हो रहा है इस वक्त 2:00 हो रहे हैं। तो अब इंजॉय करते हैं अपने फूड वगैरह। तो क्या बोलना चाह रहे हैं? रोल खा लो फ्रेंड्स। रोल खा लो। रोल खा लो फ्रेंड्स। आप कुछ कहना चाहोगे? कोल्ड ड्रिंक पी लो फ्रेंड्स। थम्स अप पी लो। लाओ भाई मेरी दो। लाओ भाई। ओ भाई साहब नेकरो भाई जिंदाबाद। जिंदाबाद। नेकरो भाई जिंदाबाद। भाई चेस तो कर लो। चीयर्स। सॉफ्ट ड्रिंक्स ओनली। सॉफ्ट ड्रिंक। पार्टी फॉर टेक्नो। तो अब रोल का टेस्ट करके बताऊंगा मैं आपको कि कैसा है। तो पहले ये पीते हैं फिर रोल खाएंगे। तो अभी है मेरे पास में ये है एग रोल। तो एग रोल का टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा है। टेस्ट सही है, थोड़ी सॉस उसने ज़्यादा डाल दिया। अभी एग रोल है, अभी हमारे पास में चिकन रोल और है। आपका क्या कहना? पार्टी भाई की तरफ से भाई ने साइकिल खरीदी है। पार्टी मेरी तरफ से और पैसे इन लोगों की तरफ से। और सबसे बड़ी बात, किसी के फैन नहीं, टेक्नो खानिस फैन, ओनली टेक्नो खानिस फैन। तो मज़ा आ रहा है ना भाई? बिल्कुल भाई, बहुत मज़ा आ रहा है। टेस्ट सही है। तो अब है मेरे पास में ये चिकन रोल। तो चिकन रोल का टेस्ट करके देखते हैं। तो लास्ट टाइम मैंने खाया था करोल बाग का, अब खा के देखता हूँ मुनीरका का। तो टेस्ट अच्छा हुआ तो भाई मेरे वहीं से जाके खिलाएंगे। ये सारे देख लो, दुकानें मेरी सारे खाने में लगे हुए हैं। अब मैं भी टेस्ट करके देखता हूँ। सही है, टेस्ट बढ़िया है, फुल पैसा वसूल चीज़। अगर थोड़ा गर्म और होता तो और अच्छा टेस्ट आता। दूर से लाए तो काफ़ी दूर है मुनीरका और इंडिया गेट। अब डिस्टेंस लगा लो कितना होगा। भाई लोग भी चिकन रोल तैयार हो। तो भाई खा के मिलते हैं फिर। तो हम भी खाते हैं और आप वीडियो एंजॉय करो।
तो भाई हमने तो खाते खाते कर दिया सब फिनिश और भाई मज़ा आ गया खाने में। और इंडिया गेट पे थे। और गाइस बताइए कैसा लगा? ऑसम। लवली द पार्टी, टेक्नो खान जिंदाबाद ऑलवेज। को भी खो दिन ने तो इंडिया गेट पे क्या कहना आप लोग का? अब तो चिड़िया चुग गई खेत, टेक्नो खान जिंदाबाद। ओ भाई साहब, भाई ने तो नया डायलॉग बना दिया यार, क्या बात है। क्रिएटर ही बहुत है भाई साहब, बेशक इनका यूट्यूब पे चैनल ना हो नहीं होगा लेकिन कभी। टैलेंटेड बंदे हैं भाई। मैं तो बोल लो बना लो भाई साहब, ये फालतू बंदे के साथ में, ये फालतू बंदा फालतू नहीं है भाई, फालतू नहीं है, फालतू बॉयज हमारे फालतू बॉयज है चैनल का नाम। और लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। भाई जाओ और भाई को प्यार दिखा दो, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था, मेरी इस वीडियो पे 100 लाइक चाहिए, तो भाई चाहिए मुझे नहीं पता। हाँ तो पब्लिक यो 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 सो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। सो टिल देन या बेबी बाय। फिरंगी बाबा देख रहा मत भूलना। बाय। टेक केयर।